दोस्तों, मेरा नाम है वरुण और आप देख रहे हैं एक्सपेरिमेंट विद वरुण। आज हम लोग एक बनाएंगे साइकिल के लिए साइलेंसर, मतलब आवाज़ करने जैसा, बिल्कुल केटीएम की तरह आवाज़ आएगा। चलिए बनाना सीखते हैं पहले। तो हमें, मैं दिख रहा हूँ। हमें ये बनाने के लिए चाहिए बोतल, कार्ड, कैंची और ये काटने वक्त थोड़ा सेफ्टी से करना होगा। किसी एडल्ट सुपरवाइजन के रहते ही ये करिए, क्योंकि हाथ वाट करने का रिस्क हो सकता है। तो चलिए बताता हूँ कैसे बनाते हैं। तो हम अब ये बोतल को लेंगे और तो हम लेंगे ये बोतल और इसका ढक्कन को कर देंगे टाटा बाय बाय। तो अब हम लोग यहाँ पे लास्ट वाले पॉइंट से इसको काटेंगे और मैंने काटने के लिए ये इस्तेमाल किया। तो हाँ, किसी एडल्ट सुपरवाइजन के अंदर ही करिएगा। तो मैं इसको काट लेता हूँ। तो हम इसको काट के कुछ ऐसा कर देंगे, ये इसके ऊपर का तो कुछ ऐसा कर देंगे खोखला टाइप में, ताकि इससे आवाज़ थोड़ा जब ज़्यादा है। देखो, हेलो, देखे, हेलो। तो हमने यहाँ से काट लिया। अब हम लोग यहाँ से काटेंगे, पूरा नहीं काटना है, थोड़ा ही काटेंगे, थोड़ा हाफ तक। देखिए, पूरा पूरी नहीं काटना है। अब हम लोग इसको काट लिए, लगभग हाफ जितना काट चुका हूँ मैंने, यानी इतना, लेकिन पूरा पूरी नहीं कटा है। तो अब हम लोग इसमें करेंगे। तो जो हमने कार्ड लिए थे उस कार्ड को लेके इसमें फंसा देंगे। अब हम लोग लेंगे ब्लैक टेप और अब हम लोग लेंगे ब्लैक टेप और उसके बाद थोड़े रख के काटेंगे। क्योंकि कितना पड़ेगा अटकाने के लिए पता नहीं। तो अब हम लोग एक लेंगे और इसको चिपका लेंगे। मैंने ऐसे करके साइड से ऐसे टेप से चिपका दिया हूँ। तो अब हम थोड़ा और काट के थोड़ा अच्छे से चिपका देंगे, ताकि जब हम लोग अपने साइकिल में अटका के टायर को जब घुमाएं तब कोई गड़बड़ ना हो, मतलब खुले ना। तो हम लोग कर देते हैं। तो हम लोग अब कर देते हैं, दोनों साइड से हो गया। अब थोड़ा बस ऊपर से चिपकाना बाकी है, ऊपर से भी हो जाएगा, देन पूरा हो जाएगा, बस हो गया। आपने देखा है कैसे बनाते हैं, तो मैंने अब इसमें चिपका लिया हो। तो अब इसको ट्राई करते हैं, चलिए। तो अब हम लोग इसको इसमें लगाएंगे। इसके लिए हम लोग ब्लैक टेप, सीजर और ये यूज़ करेंगे। तो अब हम लोग इसको इसमें लगाते हैं।
सो ये बन चुका है, तो चलिए अब इसको ट्राई करते हैं। रुकिए 1 मिनट लगा। जैसे कि आपने देखे कैसा आवाज़ आया, लेकिन ज़्यादा जोर से नहीं हुआ, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। पता नहीं क्यों थोड़ा आवाज़ तो आया, लेकिन इतना जोर का नहीं आया, पता नहीं क्यों, लेकिन प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।